सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद है। ये छोटे छोटे पीसेस में भी आती है और पाउडर की फॉर्म में भी। इसकी प्योरिटी को चेक करने के लिए आप इसके पीसेस पानी में डालें। अगर तो वो प्योर होंगे तो पूरी तरह पानी में घुल जाएंगे। ये बहुत से शारीरिक विकारों के एंटी है, यानी एंटी माइक्रोबियल, एंटी वायरल, एंटी इंफ्लामेटरी, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फ्लैटुलेंट, एंटी कोगुलेंट, मतलब जो इसकी प्रॉपर्टीज हैं, दर्द और सूजन में आराम देती है, पेट में बीमारी फैलाने वाले कीटाणुओं को रोकती है, इंटेस्टाइन्स में गैस नहीं बनने देती, बॉडी में ब्लड क्लॉट नहीं होने देती,